जिद्दी बलगम काफी टाइम से आपको परेशान कर रहा है, खांसी आपकी रुकी नहीं रही है, खांसी ठीक ही नहीं हो रही है, 10 से 15 दिन हो गए हैं आपके खांसते खांसते आप परेशान हो रहे हैं। यहाँ पर आपको दर्द होने लगी है, छाती वाले एरिया पे आपको बहुत ज्यादा पेन होने लग गया है, तो आपके लिए एक होम रेमेडी लेके आई हूँ। आपने अगर 1 से 2 दिन में ही इसका यूज कर लिया तो आपका धीरे धीरे जो बलगम है वो निकलना स्टार्ट हो जाएगा और आपके खांसी में भी आपको राहत मिलेगी। आपको लेना है पीपली का चूरन, थोड़ा सा आपको शहद लेना है, गर्म पानी में आपको इसको ऐड कर लेना है। उसके बाद रात में जब भी आप सोने जा रहे हैं तो आपको इस पानी को धीरे धीरे पी लेना है। 2 से 3 दिन तक आपको ऐसा करना है, आपकी खांसी धीरे धीरे ठीक हो जाएगी, आपका बलगम धीरे धीरे निकलना स्टार्ट हो जाएगा। अगर होम रेमेडी अच्छी लगी हो तो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर जरूर करें।